दोस्तों, आज है हमारा चक्राता में दूसरा दिन और सुबह उठ के ऐसा शानदार नजारा देखने को मिल जाए तो और क्या चाहिए। इतने शानदार नजारे के बाद हमने फ्रेशन अप होके निकल गए पेट्रोल भरवाने, क्योंकि स्कूटी को चाहिए थी पेट्रोल, उसके बिना तो कुछ होने से रहा। इमेजिन, पेट्रोल भरवाने के लिए कितना ही दूर जाना था हम लोग को। हमें जाना था 8 किलोमीटर नीचे, फिर वापस 8 किलोमीटर, उसके बाद स्टार्ट होगा हमारा मेन घूमने का सफर आज का। लेकिन उस वक्त हमें इस बात की कोई शिकायत नहीं थी गाइस कि 10 किलोमीटर नीचे जाना पड़ रहा है, क्योंकि हमें तो मतलब था इस सुहाने सफर से और इस खूबसूरत मौसम से। हमारी मस्ती तो लगी पड़ी हुई थी, ब्लॉग बनते जा रहे थे और मस्ती चलते जा रही थी। हमारे ये मस्ती वाला सफर कब चैलेंजिंग बन गया पता ही नहीं चला, वो भी बारिश के चक्कर में। लेकिन हमने इस चैलेंज को ले लिया मस्ती के रूप में। हम तो भाई मौसम और दस्तूर को देखते हुए हम रुक गए बीच रास्ते में और लग गए मस्त गाना बजा के डांस करने में।